क्या आप लोग का चैनल पे व्यू जाना कम हो गया है? तो आप लोग का भी क्या चैनल फ्रीज हो गया है? तो आप लोग को क्या करना है, यहाँ पर आप लोग देख ही सकते हैं। यहाँ पर मेरा 1 के गया है, 1.2 के गया है। ऐसे ही आप लोग का व्यू जाएगा जैसे मेरा जाता है। तो आप लोगों को क्या करना है, आपने यूट्यूब चैनल पर चले जाना है और डेली एक ही टाइम पर 7 वीडियो डेली अपलोड करना है। तो आप लोग का भी व्यूज रीच बढ़ेगा और सब्सक्राइब भी प्लेस हो गया और रिस्पॉन्स भी ज़्यादा मिलेगा। तो आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा।